दोस्तों नमस्कार। हमारे ज्ञान प्रकाश चैनल में आपका स्वागत, बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हम लेके आए हैं खांसी के टॉपिक में वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो खांसी के लिए हर्रा होता है जो आयुर्वेदिक दुकान में आसानी से मिल जाता है। आप बोलना कि हर्रे देना करके, तो आयुर्वेदिक दुकान में आसानी से मिल जाएगा। वो बहुत ही लाभकारी है। जैसे कि किसी व्यक्ति को खांसी हो गया है और बहुत परेशान है और बहुत पुराना खांसी है, उस छोड़ नहीं रहा है, तो आप हर्रे ले लीजिए 5-10 और हर्रे को ला के अच्छे से अग्नि में भून ले हल्का सा, और भूनने के बाद उसको खाइए। तो ऐसे खाने से आपके खांसी 1 सप्ताह में पूरा ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों के लिए लाभकारी अवधि के बारे में हमने बताए। तो दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। धन्यवाद।